नमस्कार दोस्तों, आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल गोल्डी सिंह घरेलू नुस्खा में। आज दोस्तों हम बात करेंगे खांसी की। जो खांसी बदलते मौसम में सब लोगों को पाई जाती है, बच्चों बूढ़ों जवान सबके खांसी हो जाती है। तो आज हम लेकर आए हैं 100% घरेलू उपाय। तो आप हमारे देख सकते हैं हाथ में क्या है। यह हाथ में एक जड़ी बूटी है। इसको आप सब लोग चिनते ही होंगे, सबके यहाँ पाई जाती है, सब लोग जानते होंगे ये कौन सी जड़ी बूटी है। ये खेत में हर जगह पाई जाती है। इसको आप ले लेंगे और इसको एक बटुइया की सहारा से आप इसको उबाल लेंगे। उसके बाद इसका रसा निचोड़ के आप इसको यूज कर सकते हैं। और दूसरा घरेलू उपाय है दोस्तों लौंग। लौंग ले सकते हैं 7-8 और उनको भून के उनका पेस्ट बना के शहद के साथ मिला के आप खा सकते हैं, जिससे आपको खांसी से 100% राहत मिलेगी। ऐसे घरेलू नुस्खा वीडियो पाने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और मिलते हैं अगले वीडियो में घरेलू नुस्खे के साथ। तब तक के लिए दोस्तों नमस्कार।